तो दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर HQ अब्दुल मन्नान और आप देख रहे हैं आयुर्वेदिक नुस्खे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक मेडिसिन लेकर के आया हूँ। ये आयुर्वेदिक मेडिसिन बहुत ही अच्छी है और इस आयुर्वेदिक मेडिसिन की कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है, कोई रिएक्शन नहीं है। इसलिए मेरे दोस्तों, ये आयुर्वेदिक मेडिसिन जो है बीमारी को जड़ से ख़त्म कर देती है। दोस्तों, ये आयुर्वेदिक मेडिसिन नज़ला, खांसी, ज़ुकाम की है। आजकल ये सर्दी के मौसम में 99 या 98% लोगों को होती है। तो दोस्तों, आप लोगों को मालूम है कि एक हफ्ता से ज़्यादा खांसी टीबी की रूप ले सकती है। तो अगर टीबी से बचना चाहते हैं तो इस आयुर्वेदिक मेडिसिन ला करके आप अपने घर में खुद से तैयार कर सकते हैं और लोगों को भी दे सकते हैं, खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने परिवार वालों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसलिए मैं आप लोगों के लिए ये आयुर्वेदिक नुस्खा लेकर के आया हूँ। तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और ये आयुर्वेदिक मेडिसिन के बारे में आप जानकारी लीजिए। आप घर बैठे इस मेडिसिन को तैयार कर सकते हैं और पंसारी के दुकान से, बाज़ार से आप मंगवा सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, आपको पंसारी के दुकान पे जाना होगा और ये लेकर के आना होगा। इसको कहते हैं सोंठ। मेरे दोस्तों, ये आपको लेकर के आना है। ये ले लेना है आपको, कम से कम 50 ग्राम ले लेना है। ठीक है दोस्तों। उसके बाद आपको लेना है पिपली। ये आपको लेना है। ये पंसारी के दुकान में आपको आसानी से मिल जाएगी ये सब चीज़ें। तो दोस्तों, ये लेना है आपको 50 ग्राम और 50 ग्राम काली मिर्च लेना है। बराबर मात्रा में लेना है तीनों चीज़ और आपको इसको लेकर के घर में आइए और अच्छी तरह से इसको जो है कूट पीस करके पाउडर बना लीजिए। आप चाहे मिक्सी में कूट पीस लीजिए या फिर आपके पास कोई भी कूटने पीसने की चीज़ है उसके अंदर कूट पीस करके आप पाउडर बना लीजिए। पाउडर बना करके आपको लेना है शहद लेना है, जिसको मौध भी कहा जाता है। ये लेना है और आप जो है 1 चम्मच शहद के अंदर आधा चम्मच जो है ये पाउडर उसके अंदर डाल करके और अच्छी तरह से मिला करके आपको 2 टाइम यूज़ करना होगा। इससे जो है खांसी, नज़ला, ज़ुकाम सब बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसलिए मैं आप लोगों से ये बताना चाहता हूँ कि आप ये सब चीज़ें लाएं और इसका सबसे बड़ी बात ये है कि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, कोई नुकसान नहीं है और कोई तरह का रिएक्शन नहीं है। इसलिए ये दवाई लाइए और यही दवाई यूज़ कीजिए। बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, बहुत ही अच्छी दवाई है। तो मेरे दोस्तों, मैं आप लोगों को यही मेडिसिन के बारे में बताना चाह रहा था। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और घंटा भी ज़रूर दबा दें और वीडियो को दोस्तों में शेयर कर दें ताकि दोस्तों आपके जो है वो भी इसका फ़ायदा उठा सके और बीमारी से छुटकारा पा सके। धन्यवाद।